हेलो गाइस एंड वेलकम टू आवर चैनल गैजेट फाइल। आज हमारे पास है लॉजिटेक का एक गेमिंग माउस। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और इसके फीचर्स चेक करते हैं। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। हेलो गाइस, आज हमारे पास है लॉजिटेक का G402 हाइपरइन प्यूरी माउस। ये एक गेमिंग माउस है, तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। पहले बॉक्स का लेआउट देखते हैं। बॉक्स के फ्रंट में माउस की इमेज है और लॉजिटेक की ब्रांडिंग और माउस का मॉडल नंबर दिया है। बॉक्स के पीछे एक स्टिकर है जिसमें प्राइस और मैन्युफैक्चरिंग इन्फो है। बॉक्स पर लिखी प्राइस है 2895 रुपीज़ और इसमें अदर डिटेल्स हैं, पैकेज कंटेंट्स, डॉक्यूमेंटेशन एक्सेट्रा। अब चलिए बॉक्स पर मेंशन माउस के कुछ की फीचर्स देखते हैं। 4 on the fly adjustable DPI settings, 240 to 400 DPI, onboard memory profile, ultra low friction feed, lightweight material and improved streamlined design। बॉक्स के लेफ्ट साइड में माउस के फीचर्स के बारे में दिया गया है, जैसे ट्रैकिंग, रिस्पॉन्सिवनेस, ग्लाइड, ड्यूरेबिलिटी एक्सेट्रा। और दूसरी साइड पर सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट्स और पैकेज कंटेंट के बारे में दिया गया है। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। बॉक्स को ओपन करते ही हमें सबसे पहले कुछ यूज़र मैनुअल्स और डॉक्यूमेंटेशन मिलते हैं, तो इनको हम साइड रखते हैं और चलिए माउस पे फोकस करते हैं। माउस देखने में तो बहुत अच्छा लग रहा है। माउस के टॉप पे स्क्रॉल की, लेफ्ट एंड राइट क्लिक बटन्स और दो एक्स्ट्रा कीज दी गई हैं और लॉजिटेक का बैकलाइट लोगो दिया गया है। माउस होल्ड करने में बहुत कंफर्टेबल है और चलिए इसका बैक साइड देखते हैं। माउस के बैक साइड ऑप्टिकल सेंसर और माउस का नेम दिया गया है मॉडल नंबर के साथ। माउस के लेफ्ट में कुछ एक्स्ट्रा बटन्स दिए गए हैं जो हम लोग बाद में चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो माउस के लेफ्ट साइड में 5 बटन्स हैं और DPI इंडिकेटिंग LEDs हैं। माउस के राइट साइड में कुछ भी नहीं दिया गया है और प्लेन है। माउस होल्ड करने में बहुत कंफर्टेबल है और लेफ्ट हैंड यूसेज के लिए इतना अच्छा नहीं है, बट राइट हैंड के लिए बहुत कंफर्टेबल है। और हाँ, एक और चीज़ नोटिस करने वाली है कि माउस की बैकलाइट LED सिर्फ 1 कलर में ग्लो करती है, जैसे ब्लू कलर, और RGB नहीं है। तो चलिए अब हम लॉजिटेक का सॉफ्टवेयर देखते हैं जिससे माउस को कस्टमाइज कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर को ओपन करते ही माउस की एक बड़ी सी इमेज दिखाई देती है जिसके साइड में प्रोफाइल स्विचिंग के ऑप्शंस हैं। पहला ऑन बोर्ड मेमोरी है जो डिफ़ॉल्ट प्रोफाइल है और दूसरा ऑटो गेम डिटेक्शन प्रोफाइल है। तो चलिए अब हम माउस की मेन सेटिंग्स देखते हैं। सबसे पहले फ्रंट में DPI सेटिंग्स हैं। इसमें हम DPI चेंज करने के 4 लेवल्स हैं। फर्स्ट 400 DPI, सेकंड 800, थर्ड 1600 एंड फोर्थ 3200। एक 5th लेवल भी है जो डिफ़ॉल्ट ऑफ है, लेकिन इसको हम लोग ऑन कर सकते हैं और इसमें 5th DPI लेवल 3600 का है। लेफ्ट साइड में माउस की इमेज है जहाँ से हम माउस के कीज़ के फंक्शन को चेंज कर सकते हैं। सबसे पहले की DPI शिफ्ट के लिए है और उसके बाद DPI अप एंड DPI डाउन बटन्स हैं। इसके बाद फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड बटन्स दिए गए हैं और उसके बाद लेफ्ट क्लिक और राइट क्लिक और मिडिल क्लिक दिया गया है। यहाँ पर हम फ्यूजन इंजन को ऑन और ऑफ भी कर सकते हैं और इसी डिस्प्लेसमेंट पे आया हुआ फर्क भी देख सकते हैं। इसके बाद हम लोग लाइट सेटिंग्स मेन्यू में जाते हैं। सबसे पहले माउस की लोगो की ब्राइटनेस और ब्रीदिंग इफेक्ट को चेंज करने के लिए एक स्लाइडर दिया गया है जहाँ से हम ब्रीदिंग इफेक्ट ऑफ भी कर सकते हैं, जिससे माउस का लोगो से फ्लो करेगा।
सो गाइस, ये थी शॉर्ट अनबॉक्सिंग और क्विक रिव्यू लॉजिटेक के गेमिंग माउस पे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो इसको शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।